খোয়াই নতুন টাউন হলে আন্তর্জাতিক নারী দিবস উপলক্ষে এক অনুষ্ঠানের আয়োজন করা হয় এদিন এই অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন ত্রিপুরা রাজ্যপাল ইন্দ্রসেনা রেড্ডী নাল্লু ত্রিপুরা বিধানসভার মুখ্য সচেতক কল্যাণী সাহারায় খোয়াই পৌর পরিষদের চেয়ারপারসন দেবাশিস নাথ শর্মা খোয়াই জেলা পরিষদের সভাধিপতি অপর্ণা সিংহ খোয়াই জেলার জেলা শাসক রাজীব পন্থ থেকে শুরু করে অন্যান্যরা রাজ্যপাল ইন্দ্রসেনা রেড্ডী নাল্লু তার ভাষণে আন্তর্জাতিক নারী দিবসের তাৎপর্য তুলে ধরেন आज हम इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाने के लिए एकत्रित एक हुए हैं जो हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है यह ग्लोबल ओकेशन महिलाओं की उपलब्धियों का सम्मान करता है जेंडर इक्वालिटी के बारे में जागरूकता बढ़ाता है और महिला सशक्तिकरण को बढ़ाव देता है यह महिलाओं को अधिकारों की वकालत करके करने के लिए एक मंच प्रदान करता है समाज अर्थव्यवस्था संस्कृति और राजनीति में उनके अमूल्य योगदान को पूजा कर सकता है जब हम इस दिन को मनाते हैं तो हम महिलाओं के द्वारा सामना की जाने वाली लगातार असमानताओं को स्वीकार करते हैं और एक ऐसा भविष्य बनाने के लिए अपनी प्रतिबद्धता की पुष्टि करते हैं यह हमें समान अधिकार और अवसर प्राप्त है